ढीला गहरी सांस लो, छोड़ दे, ढीला छोड़ दे, छोड़। कौन सी गाड़ी चलाते हो आप? फोर व्हीलर ही। अभी कोई दवा तो नहीं खा रहे हो? वो खा रहे हैं। कौन सी? आयुर्वेदिक। आयुर्वेदिक खाओ बेटा। कहाँ से खा रहे हो? वो अपने जिले में। हाँ? जिले के पास है। अरे वो आयुर्वेदिक नहीं है, वो सब स्टेरॉइड है, नुकसान करेगी तुम्हें। जी सर। ठीक है? हाँ, नुकसान करेगी तुम्हें। बहुत दवा कराएं, न्यूरो सर्जन। ज़्यादा हमारी रिपोर्ट लेके आओ, बाहर रखी हुई थी। ये दोनों करें। हाँ, ऐसे ठीक है। गहरी सांस लो, छोड़ो, ढीला छोड़ो, और गहरी सांस लो, छोड़ो। ठीक है। गहरी सांस लो, छोड़ो, छोड़ दो, बस बस। वही हाथ लगा रहे थे। पेट के बल छोड़ो, अगेन छोड़ो, हाँ फिर से, जानते कौन सा मसल राइट है? बस सीधा शुरू। जैसे आप गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो,
हाथों को ऊपर ऊपर, हाथ यहाँ को सामने, हाँ उठो ऐसे, हाँ उठो पूरा, हाँ हाथों को सीधा करो, इसको सीधा करो, नहीं ये हाथ यहाँ पे रहेगा, ये कोहनी सीधी करनी है, हाँ ऊपर देखना है। कोई दिक्कत हो रही है? यहाँ पे कोई बात नहीं, खिंचाओ खिंचाव हो रहा है, नीचे जाओ, फिर से उठो, चलो, ऊपर देखो, हाँ ये रोज 15 बार करना है। अच्छा सर। दिन भर में 15 बार। दूध को ऊपर आके 2 से 3 सेकंड तक रोक के रखोगे और फिर ढीला छोड़ोगे, ठीक है ना? नीचे जाओ। सांस, ये उठाओ, होल्ड करो यहाँ पे, रोक के रखो, 5 से गिनती गिनो, 1 2 3 4 5, नीचे लेके जाओ। ये भी 10 बार करनी है, ठीक है ना? दोनों हाथ यहाँ पे, कंधे को चलता है इसका, हाँ ठीक है, उठ के बैठ जाओ। खड़े हो जाओ, वही रखना, ठीक है ना?